नमस्कार दोस्तों, आप सभी का वेलकम एक बार फिर से। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करेंगे और चेक करेंगे एक रिचार्जेबल फ़ैन। तो दोस्तों ये है वो फ़ैन, ये है दोस्तों DP7627, ये इसका मॉडल नंबर है। और ये एक रिचार्जेबल फ़ैन है जिसमें आपको एक LED लाइट भी मिल जाती है। तो चलिए चेक करते हैं इस फ़ैन को, करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग, देखते हैं कैसा ये फ़ैन है। वैसे फ़ैन मुझे काफ़ी पसंद आया। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐसा कुछ बॉक्स आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे DP LED लाइट लिखा हुआ है, DP7627 इसका मॉडल नंबर दिया हुआ है। और यहाँ पे आप फ़ैन की इमेज भी देख सकते हो बॉक्स में। तो ये एक रिचार्जेबल फ़ैन है जिसमें आपको LED लाइट मिल जाती है और आप इसे USB से भी चार्ज कर सकते हो। एंड यहाँ पे देखें तो आप इसकी स्पीड को भी कम ज़्यादा कर सकते हो, लो मीडियम या हाई पे भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे देखें तो ये ग्रीन कलर में भी आई थिंक आता होगा, ग्रीन या ब्लू जो भी है, फ़ोटो में आप देख सकते हो। और ये बॉक्स थोड़ा सा मुझे डैमेज लग रहा है, देख सकते हो यहाँ पे दबा हुआ ये। तो चलिए देखते हैं कि फ़ैन हमारा ठीक है या कोई डैमेज मिलता है फ़ैन में। तो निकाल लेते हैं फ़ैन को बाहर। तो यहाँ पे देख सकते हो आप ऐसी कुछ बॉक्स पैकेजिंग है, ऐसे फ़ैन की पैकेजिंग कर रखी है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक माइक्रो USB केबल मिल जाती है, अच्छी क्वालिटी की केबल है और ये 1 मीटर से लंबी लग रही है मुझे। एंड ये है हमारा फ़ैन। तो फ़ैन की दोस्तों फर्स्ट इंप्रेशन और बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी और काफ़ी अच्छी फिनिशिंग दे रखी है। यहाँ बैक साइड देखें तो यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी है, जैसे 5 वोल्ट 2 एम्पियर से आपने इसे चार्ज करना है। 3.7 वोल्ट की इसमें बैटरी दे रखी है। 0.6 वाट्स की इसमें LED लाइट है और ओवरऑल 5.5 वाट्स का ये फ़ैन है। और यहाँ पे बैक साइड इसे उठाने के लिए एक हैंडल सा भी दे रखा था। एंड यहाँ पे आप इसे ऊपर नीचे करके थोड़ा एडजस्ट कर सकते हो, इसका एयर फ्लो अगर आपने ऊपर नीचे एडजस्ट करना है। यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये जो ओवरऑल ग्रिल है, आप इसे निकाल के मतलब क्लीनिंग वगैरह के लिए इसे निकाल सकते हो। नीचे एक स्क्रू दे रखा है, तो स्क्रू अगर आप निकालोगे तो आप इसकी आगे की जो ग्रिल है इसको ट्विस्ट करके निकाल सकते हो क्लीनिंग वगैरह के लिए। वैसे मैं आगे वीडियो में आपको बताऊँगा, दिखाऊँगा कैसे क्लीन करना है, आप कैसे खोलना है इसको। तो यहाँ पे देखें तो ओवरऑल इसका ये स्टेम है और बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है इसकी, बिल्कुल भी मतलब ये कहीं से चीप तो लग नहीं रहा है। माइक्रो USB पोर्ट यहाँ पे दे रखा है चार्जिंग के लिए। और यहाँ पे नीचे बैटरी कंपार्टमेंट है, नीचे रबर की ग्रिप्स भी दे रखी है। एंड सामने की तरफ दोस्तों आपको यहाँ पे बटन्स मिल जाते हैं, एक बटन लाइट के लिए, एक बटन फ़ैन के लिए है। और यहाँ पे LED लाइट दे रखी है, देख सकते हो आप। तो ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी और फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छी क्वालिटी का प्रीमियम से फ़ैन लग रहा है। एंड ये स्ट्रिप्स आपने निकाल देने दोस्तों नीचे से, अदरवाइज़ ये चलेगा नहीं और चार्ज भी नहीं होगा। तो इसे मैं निकाल देता हूँ, ये देखिए अभी हमने निकाल दिया है। यहाँ पे रबर की ग्रिप्स भी दे रखी है नीचे। तो चलिए इसको भी चला के देखते हैं। तो एक बटन से चलेगी लाइट, तो आप लाइट को लो ब्राइटनेस या हाई ब्राइटनेस पे यूज़ कर सकते हो, या फिर आप दूसरे बटन से फ़ैन को चला सकते हो, लो स्पीड पे, हाई स्पीड पे या मैक्सिमम स्पीड पे। और चार्ज अगर आपने फुल किया है तो आप बहुत काफ़ी अच्छे खासे बैकअप से इसे यूज़ कर पाओगे। थोड़ा क्लोजअप आपको दिखाता हूँ बटन्स का। तो यहाँ पे नीचे वाले बटन से आप लाइट चला सकते हो, ऊपर वाले बटन से आप फ़ैन चला सकते हो। देखिए लाइट जल रही है नीचे वाले बटन से, ऊपर वाले बटन से आप फ़ैन को बंद कर सकते हो या चला सकते हो, लो मीडियम हाई स्पीड पे। स्पीड इसी से चेंज होती है। तो ये बटन जो है ये प्रेस करने वाले बटन हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप क्लोजअप भी देख सकते हो। अब ये चार्जिंग से कनेक्ट है, रेड LED इंडिकेशन आप देख सकते हो। फुल चार्ज हो जाएगा तो ये इंडिकेशन दोस्तों ग्रीन कलर में चेंज हो जाता है, देख सकते हो आप। यहाँ पे फ़ैन बना हुआ है फ़ैन वाले बटन पे, एंड लाइट बनी हुई है लाइट वाले बटन पे। और अभी मैं आपको दोस्तों नीचे से ओपन करके दिखाता हूँ इसकी बैटरीज़ कैसी हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखें तो इसमें 2 बैटरीज़ लगी हुई हैं। और ये हमें सेलर ने थोड़ा सा अभी हमें मतलब मैं कहूँगा कि चीट कर लिया है। यहाँ पे सेलर ने हमें ओरिजिनल बैटरीज़ निकाल के डुप्लीकेट बैटरीज़ डाल के दे दी है। DP के फ़ैन में DP की ओरिजिनल बैटरीज़ होती हैं। तो यहाँ पे देखें तो ये 1200 mAh की बैटरी है, तो 2 बैटरीज़ होगी 2400 mAh की। बट इसमें होता क्या है कि DP की 2000 mAh की बैटरीज़ होती है, 2 यानी कि 4000 mAh बैटरी इसमें आपको मिलती है। तो सेलर ने हमें यहाँ पर लूट लिया थोड़ा सा, यहाँ पे उसने हमें फुद्दू बना दिया है। सेलर ने 2 बैटरीज़ दी है, वो भी लोकल, ओरिजिनल बैटरीज़ उसने निकाल लिया है। चलिए कोई बात नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ आगे। तो यहाँ पे आप ऐसे ग्रिल को ओपन कर सकते हो अगर आपने क्लीनिंग करनी है। यहाँ पे कट्स दे रखे हैं, कट से आपने ध्यान में देख के इसको प्रॉपरली फिक्स करना है। एक स्क्रू खोलना है बस आपने, स्क्रू खोल के आप इसे ओपन करके क्लीन वगैरह कर सकते हो। तो अभी मैंने देखिए दोस्तों बैटरीज़ निकाल दी हैं। तो इनकेस अगर बैटरीज इसमें नहीं भी है या बैटरीज ख़राब भी होगी है तो भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। केबल आपने कनेक्ट करनी है माइक्रो USB केबल, और आप अपने मोबाइल के चार्जर को लगा के इसको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, देखिए आप यहाँ पे लाइट भी यूज़ कर सकते हो और फ़ैन भी चला सकते हो।
मतलब आपने मोबाइल का चार्जर ही कनेक्ट करना है। बट इन केस क्या होगा कि इसमें कि लाइट होनी चाहिए अगर आपने मोबाइल का चार्जर लगाया है। बट अगर मोबाइल का चार्जर नहीं लगाया तो आप इसे पावर बैंक से भी चला सकते हो। अगर आपके पास पावर बैंक है, आपका पावर बैंक फुल चार्ज है, तो आप इसे बिना बैटरी के पावर बैंक से भी चला सकते हो। देखिए अभी मैं पावर बैंक लगा के आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अभी हमने पावर बैंक लगाया है और यहाँ पे देखिए फ़ैन भी चल रहा है। यहाँ पे देखिए इसमें लाइट आ रही है, इंडिकेशन आ गया है। तो अभी मैं आपको फ़ैन चला के दिखा देता हूँ। देखिए लाइट जल रही है इसमें और फ़ैन भी चल रहा है। तो आप इसे पावर बैंक के साथ भी यूज़ कर सकते हो या डायरेक्ट मोबाइल के चार्जर के साथ भी यूज़ कर सकते हो। और चार्जिंग के टाइम भी आप इसे चला सकते हो। जब ये चार्ज हो रहा होगा तब भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। इसका फ़ैन भी चला सकते हो, इसकी लाइट भी चला सकते हो। और अगर बैटरीज नहीं भी है तब भी आप इसे पावर बैंक से भी चला सकते हो और इसे मोबाइल के चार्जर से भी चला सकते हो। ये काफ़ी अच्छी बात है। और ओवरऑल इसका फ़ैन का जो फ्लो है दोस्तों, एयर फ्लो काफ़ी अच्छा है, काफ़ी अच्छा एयर फ्लो आपको मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आपको एक छोटा सा कंपैरिजन करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास DP7626 भी है एंड 27 भी है। 26 में क्या है कि यहाँ पे जो आपको कंट्रोल्स मिलते हैं दोस्तों, वो टच कंट्रोल्स मिलते हैं। यहाँ पे आप टच कंट्रोल से फ़ैन चला सकते हो या लाइट जला सकते हो इसमें। तो इसमें आपको टच कंट्रोल्स मिल जाते हैं DP7626 में। बट 27 में आपको जो है वो बटन मिलता है, बटन प्रेस करने वाला, उसमें टच कंट्रोल नहीं है। और अगर आप हाइट में डिफरेंस देखोगे तो हाइट में भी काफ़ी डिफरेंस है। देखिए 26 छोटा है काफ़ी। और अगर मैं आपको ब्लेड का साइज़ कंपेयर करके दिखाऊं तो यहाँ पे आप देखोगे, देखिए जो 27 का ब्लेड है वो काफ़ी बड़ा है 26 के कंपैरिजन में, ये देखिए। और हाइट में आप देख ही सकते हो काफ़ी डिफरेंस है, वो काफ़ी छोटा है 26 और 27 हाइट में भी बड़ा है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है दोनों में। बट अगर मैं एयर फ्लो की बात करूं तो एयर फ्लो में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एयर फ्लो की बात करूं तो एयर फ्लो दोनों का लगभग मुझे एक जैसा ही लगा। तो दोस्तों एयर फ्लो में कोई ज़्यादा डिफरेंस है नहीं दोनों में, हल्का सा माइनर साइड डिफरेंस होगा, अगर होगा भी तो मुझे तो लगा नहीं वैसे। तो यहाँ पे आपको DP7627 के एयर फ्लो की बात करूँ अगर आपने इसे मैक्सिमम स्पीड पे रखा है तो अप टू 5 फीट यानी कि 5 फुट तक इसकी हवा काफ़ी अच्छी खासी आप फील कर सकते हो। 5 फुट तक इसकी हवा अच्छी खासी आती है काफ़ी। और अगर बैटरी बैकअप की बात करी जाए तो अगर आपने इसे फुल चार्ज किया हुआ है तो आपने अगर इसकी स्पीड को मैक्सिमम रखा हुआ है, लाइट भी जला रखी है, तो आप इसे लगभग 2 घंटे तक यूज़ कर सकते हो। इसका आपको 2 घंटे तक का बैकअप मिल जाएगा। बट वो मिलेगा ओरिजिनल बैटरीज़ के साथ, अभी इसमें ओरिजिनल बैटरीज़ नहीं है। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छा फ़ैन है, काफ़ी मुझे पसंद आया। इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, फिनिशिंग काफ़ी अच्छी है, फ़ैन का एयर फ्लो भी काफ़ी अच्छा है, लाइट भी काफ़ी ब्राइट है। और आप इसे डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हो। अगर लाइट चली जाती हो तो आप इसे स्टडी के लिए यूज़ कर सकते हो, खाना खाने के लिए यूज़ कर सकते हो। रात में लाइट चली जाए तो आप इसे किचन वगैरह में भी यूज़ कर सकते हो। तो काफ़ी अच्छा फ़ैन है, आप इसे डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया दोस्तों। तो इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। मैं मिलूँगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, सी यू सून।